तो देखिए, कल इससे पहले लेक्चर में एक इम्पॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन हमने देखा कि रिजल्ट्स सम रिजल्ट वी हैव सीन दैट देर आर व्हेन वी आर मूविंग फ्रॉम मेट्रिक स्पेसेस टू टोपोलॉजिकल स्पेसेस देर आर रिजल्ट्स व्हिच मे नॉट बी ट्रू इन टोपोलॉजिकल स्पेसेस एंड वन ऑफ देम वी हैव सीन दैट फाइनाइट सेट्स आर ऑलवेज क्लोज्ड इन मेट्रिक स्पेसेस बट इन आर्बिट्री टोपोलॉजिकल स्पेस अ फाइनाइट सेट नीड नॉट बी क्लोज्ड सो आई हैव गिवन यू एन एग्जांपल. There are several examples, but I have given you just a counter example that in topological spaces. Just wait because still some students are joining. Okay. So let me write here that difference between, see, one of the difference we have seen in metric spaces. Try to always point out all those things which holds in one of the space and may not be true in other. So in topological space, it's true that every metric space is a topological space, but topological space need not be a metric space. So in metric space, we are on any non-empty set, a distance function is given, and on this, on any non-empty set, we have collection of open sets. Okay, satisfying certain condition that we have already seen. So one of the exception we have seen that in metric spaces, finite sets are always closed. Finite sets are always closed. Whereas in case of topological spaces, finite sets need not be closed. Finite sets need not be closed, and that example I have already given to you that on x equal to a b c, when I will move forward, I will discuss several other examples. You will see several other examples, but this is very good example. You can see here that if we take the topology as this one phi x a b. It's open set singleton B and singleton B, B and C. So you can see that clearly this one is a topology on set X, and singleton B being finite is not open, is not a closed set. Singleton B is not closed. Why? Is not closed with respect to this topology on X. Why? Because its complement is not open. As its complement is not open. Because if you look at its complement, then singleton B complement A, B, C is basically set, and this A, this set is not in present in script T. I mean, script T is topology present on X. So you can see that this is not member of script T. So this is the reason that singleton set may not be closed in arbitrary topological spaces. So now. Mathematicians, to overcome this problem, we need to restrict. We need to impose some extra condition on topological spaces under which finite sets become closed. So that we will see that if your topological space is Hausdorff, topological space satisfy Hausdorff condition, then in that case singletons are always closed. In fact, any finite set is always closed. So that Hausdorff condition I will discuss in detail. Now, Hausdorff, if you recall Hausdorff spaces, then I told you that suppose for every x1, x2 belonging to set X, I mean, here I am discussing topological spaces. So for x1 not equal to x2, whenever x1 is not equal to x2, there must exist, say, u1 containing x1, there must exist open set u1 containing x1 and open set u2 containing x2, See, I already informed you that in this book,
by J.R. Monkhorst, topology by J.R. Monkhorst, they are considering, they are calling open set as neighborhood. But in other books, you will find definition of neighborhood something different. So I am using the whenever I say open set or neighborhood, neighborhood means here I am referring open set. I am going to use the notation of this J.R. Monkhorst. Okay, so there exists at least one U1 containing X1 and at least one U2 containing X2 such that they are disjoint. I mean, their intersection is non-empty. Sorry, their intersection is empty. So this one is the definition of Hausdorff space. If it fails for any two distinct X1, X2, then those spaces will not be called as Hausdorff. So under Hausdorffness condition, we will see that the event convergence of sequence, whenever a sequence converges in a Hausdorff topological space, we will see that limit will be unique. Similarly, this one, finite sets will be closed if your topological space is equipped with Hausdorffness condition. It is Hausdorff. Otherwise, a finite set need not be closed. If it may be closed, it may not be closed if it is not a Hausdorff space. So that we will learn one by one. So let us see some examples of non-Hausdorff spaces. Okay, my claim is that let us start from real numbers. Set of real numbers. Let us equip set of real numbers with different topology. And let us check whether these spaces are satisfying condition of Hausdorffness or not. So in this first example is, what about R with indiscrete topology? My claim is that R with indiscrete topology. Yes, Piroz, please mute your mic. R with indiscrete topology is not Hausdorff. Look why. Why this set is not Hausdorff? First of all, see, whenever these things are given to you, always try to recall the definition and then start following that definition. So you can see that R. See, if you recall that in indiscrete topology, then this indiscrete topology, the open sets are given by phi and x only. ठीक है, याद है आप लोगों को? Indiscrete topology के open sets क्या होते हैं? Phi and x. X is here R, so just write R. I can write this one as phi and R. यही दो open set हैं. Is there any doubt? Indiscrete topology ना? क्या होता है लिस्ट? सर यही होता है. हाँ, नो क्लेम इज दैट इफ दिस इज नॉट Hausdorff, देन यू नीड टू शो दैट देयर एग्जिस्ट एक्स वन नॉट इक्वल टू एक्स टू सच दैट देयर इज नो नेबरहुड आई मीन ओपन सेट कंटेनिंग एक्स वन एंड देयर इज नो ओपन सेट कंटेनिंग एक्स टू सच दैट देयर इंटरसेक्शन इज डिसजॉइंट सो टू मेक इट क्लियर Okay, see, one is not equal to two. I mean, one and two are member of this set R, and one is not equal to two. So can I have open sets containing one as well as two such that their intersection is disjoint? Question मेरा समझ में आ गया. क्या मेरे पास, क्या मैं यहाँ से ऐसे open set ढूंढ सकता हूँ जो one को contain करे, two को contain करे और उनका intersection empty हो? I mean, they are disjoint. देखो इन चीजों को, ये छोटी छोटी चीजें हैं, इन्हें समझना जरूरी है क्योंकि मैं Hausdorffness की कंडीशन यूज करके अभी जो प्रूफ थ्योरम प्रूफ मैं नहीं करा, मैं चाहता हूँ पहले आपको एग्जांपल्स एक्सप्लेन कर दूं ताकि आपको चीजें दिखने लगे, आप खुद से सोचने लगे, तब प्रूफ कराऊंगा तो आपको ज्यादा समझ में आएगा. इसलिए मैंने स्टेटमेंट के बाद आपको एग्जाम्पल, डेफिनेशन के बाद एग्जाम्पल पे आएगा, एग्जाम्पल के बाद फिर दोबारा प्रूफ पे चलेंगे ताकि प्रूफ लिखते वक्त, उसे डिस्कशन करते वक्त आपको चीजें क्लियर हो. तो देखो, जैसे मैंने ये लिया, वन इज नॉट इक्वल टू टू. नाउ टेल मी ओपन सेट्स फ्रॉम दिस. देखो, जब भी मैं ओपन सेट कहूं, यू नीड टू टेक ओपन सेट्स विच आर मेंबर ऑफ द टोपोलॉजी, बिकॉज वन सेट फॉर्म्स अ टोपोलॉजी, एवरी मेंबर इज सेट टू बी ओपन सेट. सो हियर आई एम टॉकिंग
on the set are under indiscrete topology. So you have to choose open sets from this indiscrete topology. If I am talking with respect to cofinite topology, then you have to take open sets with respect to cofinite topology. So depending on the topology under which we are talking, we need to choose open sets. So tell me which of the open sets will contain one as well as two. Obviously, there is only one open set which will contain one as well as two. Phi is empty set. It is not going to contain one and two. So there is only one set. I mean one belonging to R and two belonging to R. This is only open set R which contains one as well as two with respect to indiscrete topology. And you can see that the intersection of R and set of real number is non-empty. Hence not Hausdorff. Hence this space is not Hausdorff. So remember, is it clear to everyone? वो बहुत बेसिक चीज है. वन और टू को कंटेन करने वाला एक ही ओपन सेट है, सेट ऑफ रियल लाइन, आई मीन दिस आर इटसेल्फ, और उनका इंटरसेक्शन कहां एम्प्टी हो रहा है जबकि वन तो टू से के इक्वल है नहीं. तो हमें तो ये दिखाना था ना, कम से कम एक ओपन सेट इसको कंटेन करने वाला मिले, एक इसको जिसका इंटरसेक्शन एम्प्टी हो जाए. यहां तो नॉन एम्प्टी आ गया. सो आई विल से दैट इफ इट फेल्स फॉर एटलीस्ट वन एलिमेंट, देन वी विल से दैट दैट इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी इज नॉट हाउसडॉर्फ. नाउ सपोज देयर इज एनी सेट whose cardinality is greater than equal to 2. And on this set, I am taking indiscrete topology. What can I say about this space? See, here this set is infinite, but you may choose a finite set also having cardinality 2 or greater than equal to 2. Okay, let me take x equal to say AB. Iski cardinality kitni hai? Do element hai. Now tell me indiscrete topology, the members of indiscrete topology, that will be phi and x itself. Now a is not equal to b. Now tell me open sets containing a as well as b. So you can see that x is the only open set containing x and also b, and intersection of this is empty. Hence any two point set, any set having at least two element or greater than equal to two element is never, with respect to indiscrete topology, will never be Hausdorff. Clear ho gaya? What about one? Suppose x is equal to singleton a. ye to singleton a to ek symbol liya, aap singleton one le lo, singleton a le lo, just ek symbol represent kar ki set mein sirf ek element hai. On this set x, I am again taking indiscrete. और आपको मैंने बताया था कि अगर सिंगलेटन सेट है तो इंडिस्क्रीट और डिस्क्रीट कॉन्साइड कर जाएंगे, है ना. अगर इस सेट में सिर्फ एक एलिमेंट है, सो इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी एंड डिस्क्रीट टोपोलॉजी विल बी सेम. सो यू कैन सी दैट इन दिस केस व्हाट विल बी इंडिस्क्रीट मेंबर्स ऑफ इंडिस्क्रीट टोपोलॉजी, इट विल बी फाई एंड एक्स इटसेल्फ, दैट इज सिंगलेटन ए. सो दिस इज हाउसडॉर्फ. If your set consists of exactly one element, then it is the same as इसका अगर power set बनाओगे तो क्या आएगा? Singleton A का इस set का power set बनो phi और ये set itself. So in this case, this is also your discrete topology. ये discrete topology भी होगी. Singleton अगर एक set में एक member है तो singleton and I mean discrete and indiscrete topology will coincide. Discrete and indiscrete topology will coincide. तो ये कैसे प्रूफ करोगे कि ये हाउसडॉर्फ है? देखो फाइनली रिजल्ट मुझे क्या कहना है कि एनी सेट विद कार्डिनलिटी 2 और मिलेगा ही नहीं जिसको दिखा सके कि सर. हां देखो डेफिनेशन क्या कहता है, व्हेनेवर x1 इज नॉट इक्वल टू x2 देन यू नीड टू शो दैट देयर एग्जिस्ट u1 कंटेनिंग x1 एंड u2 सच दैट देयर इंटरसेक्शन इज एम्प्टी. तो पहले तो ये कंडीशन यहां है ही नहीं ना, यहां कोई ऐसे दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट है नहीं. तो जब है नहीं तो ये डेफिनेशन ट्रिवियली ट्रू हो गया. सो दिस इज हाउसडॉर्फ. टेक्निक समझ में आ गया? यहां तो एक ही एलिमेंट है ना इसके अंदर. ये तो डेफिनेशन तब अप्लाई करते हैं ना, फेल तो आप तब दिखाते हैं ना जब कम से कम दो डिस्टिंक्ट एलिमेंट होते और उनके कोरस्पॉन्डिंग जो नेबरहुड, कम से कम कोई ऐसा नेबरहुड मिल जाता जाके ये डिसजॉइंट हो जाते. तो फेल कराने के लिए हमें दिखाना होता कि उनका इंटरसेक्शन डिसजॉइंट नहीं है. कोई भी ऐसा ओपन सेट u1 नहीं मिल रहा जो x1 को रखे और u2 x2 को, जिनका इंटरसेक्शन डिसजॉइंट हो जाए. तो यहां तो कंडीशन फेल ही नहीं हो रहा ना. सो दिस इज ट्रिवियली हाउसडॉर्फ. So set consisting of exactly one element under indiscrete topology or discrete topology will, all, I mean here I am talking with respect to indiscrete topology, is always Hausdorff. But if you choose a set
having cardinality 2 or greater than equal to 2 with indiscrete topology, then those type of set will never be Hausdorff. ठीक है, समझ में आ गया, those type of set will never be Hausdorff. यहाँ पे किसी को डाउट तो नहीं है, मैं अगले पे पढ़ू, अगले एग्जाम्पल पे चलू, कोई भी डाउट आप पूछ लें. ये सब छोटे छोटे एग्जाम्पल बहुत काम आने वाले हैं, जो आपका टोपोलॉजी का डर है ना वो दूर हो जाएगा, सिर्फ आप सोचते चले, बिल्कुल बेसिक है, सिर्फ नोटेशन का और डेफिनेशन का यूज करना है. ठीक है, मैं आगे बढ़ू. यस सर. ठीक, ओके. Now, my claim is that any set X with discrete topology is always Hausdorff. Is always Hausdorff. मैंने X पे कोई कंडीशन नहीं लगाया. इस X पे कोई. It can be finite. It can be infinite. Within infinite, it can be countably infinite. It can be uncountable. ठीक है. तो कैसे, चलो एक काम करो, x इक्वल टू सिंगलेटन तो हमने देखा, अभी सिंगलेटन देखा था कि x इक्वल टू, अगर मैं सिंगलेटन ले लूं तो वो भी क्या हो जाएगा, Hausdorff, क्योंकि इसका पावर सेट क्या बनेगा, इसकी टोपोलॉजी डिस्क्रीट क्या होगी, दैट विल कंसिस्ट ऑफ phi एंड सिंगलेटन a इटसेल्फ, सो ट्रिवली इट इज Hausdorff, बिकॉज देर इज नो a, नो टू डिस्टिंक्ट एलिमेंट फॉर विच इट फेल्स, सो क्लियरली इट इज Hausdorff. नाउ इफ x इज से कार्डिनलिटी हैविंग एटलीस्ट 2, then discrete topology in that case will be phi a b and x. ठीक है, now you can see that for a not equal to b, for a not equal to b I always have at least one singleton a containing a and singleton b containing b such that their intersection is empty. तो कम से कम एक ऐसा मिल गया ना, वैसे a और b को contain करने वाला तो x भी था, लेकिन डेफिनेशन क्या डिमांड करता है, ये कम से कम एक ऐसा होना चाहिए जो इस पॉइंट को कंटेन करने वाले एक ओपन सेट, बी को कंटेन करने वाले एक ओपन सेट, जिसका इंटरसेक्शन एम्प्टी हो, एंड देयर आर ओनली टू एलिमेंट व्हिच आर डिस्टिंक्ट, सो फॉर दैट आई हैव ऑलरेडी, दिस इज डन, सो दिस स्पेस इज Hausdorff. नाउ व्हाट इफ आई चूज एक्स इक्वल टू आर, अगर एक्स को मैं सेट को रियल नंबर ले लूं तो कैसे आप शो करोगे. ओके, टेक एनी टू रियल नंबर, टेक एनी टू, टेल मी एनी टू डिस्टिंक्ट रियल नंबर, कोई भी दो डिस्टिंक्ट रियल नंबर बताओ. वन और टू ले लीजिए सर. हाँ, वन और टू ले लो. वन नॉट इक्वल टू टू, वन को कंटेन करने वाला कोई ओपन सेट बताओ यहाँ पे. सर सिंगलेटन वन. वेरी गुड, वन को कंटेन करने वाला सिंगलेटन वन और टू को कंटेन करने वाला सिंगलेटन टू, जिनका इंटरसेक्शन ऑलवेज क्या हो जाएगा, एम्प्टी. सिंगलेटन ऑलवेज मिल जाएंगे. देखो ओपन सेट तो ये भी होगा, सिंगलेटन आर भी होगा, सॉरी सिंगलेटन आर कह रहा हूँ, आर भी होगा, वन को कंटेन और टू भी, लेकिन वो उनका इंटरसेक्शन एम्प्टी नहीं होगा, वो तो आर हो जाएगा. मुझे तो ऐसा चाहिए ना जिसका इंटरसेक्शन कम से कम एक ओपन सेट वन को कंटेन करने वाला एंड एटलीस्ट वन ओपन सेट कंटेनिंग टू हुज इंटरसेक्शन इज एम्प्टी, तो वो सिंगलेटन पे ऑलवेज होल्ड कर गया. सो वेदर सेट इज फाइनाइट और इनफाइनाइट, इन ऑल केसेस एनी सेट आई कैन से दैट एनी सेट इक्विप्ड विद डिस्क्रीट टोपोलॉजी इज ऑलवेज Hausdorff. एनी सेट इक्विप्ड विद डिस्क्रीट टोपोलॉजी इज ऑलवेज Hausdorff. तो बिल्कुल बेसिक छोटी छोटी चीजें हैं, इसको आप समझते चले. ठीक है, यहां तक डाउट नहीं किसी को? अगर आपको नहीं समझ में आता आप खुद से बना के देखो, कुछ रटना नहीं है. मेट्रिक स्पेसेस क्यों Hausdorff होते हैं, क्योंकि वहां डिस्टेंस फंक्शन है. डिस्टेंस फंक्शन से आप हमेशा दो डिस्टिंक्ट पॉइंट के बीच में डिस्टेंस मेजर करके वो स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन जीरो होगा. व्हेनेवर एक्स इज नॉट इक्वल टू वाई तो आप उसका हाफ करके बॉल बना लो, ओपन बॉल, वो ऑलवेज उनका इंटरसेक्शन क्या होगा, डिसजॉइंट होगा. ठीक है, सो एवरी मेट्रिक स्पेस इज ऑलवेज Hausdorff, बट देर आर टोपोलॉजिकल स्पेसेस विच आर नॉट मेट्रिक स्पेसेस बट Hausdorff, जस्ट लाइक यू कैन सी डिस्क्रीट टोपोलॉजी. ये देखो ये कैसा, ये मेट्रिक स्पेस तो है नहीं, यहाँ तुमने टोपोलॉजी दिया ना. देखो डिस्क्रीट टोपोलॉजी और डिस्क्रीट मेट्रिक में डिफरेंस होता है, दोनों एक नहीं होते. डिस्क्रीट मेट्रिक एक डिस्टेंस फंक्शन है, एक सेट पे हम डिस्टेंस फंक्शन डालकर, वो अलग बात है कि डिस्क्रीट मेट्रिक से डिस्क्रीट टोपोलॉजी इंड्यूस हो जाएगा, बट वन कैन हैव डिस्क्रीट टोपोलॉजी विदाउट डिस्क्रीट मेट्रिक. देखो यहां पर कहीं भी मैंने मेट्रिक का यूज नहीं किया, इस सेट में कहीं भी मेट्रिक का यूज नहीं किया, कहीं भी डिस्टेंस फंक्शन यूज किया, कहीं नहीं. सो विदाउट डिस्टेंस फंक्शन वन कैन हैव डिस्क्रीट टोपोलॉजी. ठीक है, डिफरेंस क्लियर हुआ?
तो अब तक आप लोगों ने जितने टोपोलॉजी पढ़ रखे हैं ना उनको जरा देखें, क्योंकि अगर आपको हाउसडॉर्फनेस ये सब समझ में आ गया तो कन्वर्जेंस वगैरह बहुत आसान लगेगा टोपोलॉजिकल स्पेसेस में। ठीक है, कोई मैं अगला एग्जांपल देता हूं। सो आई कैन से दैट डिस्क्रीट टोपोलॉजी on any space X, on any set X, in fact, is always Hausdorff. And in case when it consists of exactly one point, both discrete and discrete topology coincide. ठीक है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं लिख भी दूं, तो हमने देखा कि R with discrete topology is always a Hausdorff space. Now what about R with this? और हमने टोपोलॉजी क्या पढ़ी थी, लोअर लिमिट टोपोलॉजी। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल, नेक्स्ट व्हाट अबाउट R with लोअर लिमिट टोपोलॉजी। अब तक आपने जितने पढ़े ना उन सबको चेक कर लेंगे वेदर दे आर Hausdorff और नॉट। लोअर लिमिट टोपोलॉजी को जनरेट करने वाला बेसिस किस तरह का होता था बताएं, सब रिकॉल करें क्या बेसिस होता था इसका। कलेक्शन ऑफ ऑल इंटरवल्स ऑफ दिस टाइप a कॉमा b, वेयर a b बिलोंग्स टू इंटरवल, यस दिस इज द बेसिस व्हिच इज गोइंग टू जनरेट द लोअर लिमिट टोपोलॉजी। जनरेट इन द सेंस बाय टेकिंग देयर यूनियन वन कैन जनरेट ऑल मेंबर्स ऑफ द टोपोलॉजी। तो अब ये बताओ कि क्या ये स्पेस Hausdorff है? आई मीन वेदर लोअर लिमिट टोपोलॉजी इज Hausdorff? तो बहुत आसान है आपको कंस्ट्रक्शन देखो, लोअर लिमिट टोपोलॉजी अपर लिमिट टोपोलॉजी डिफाइन तो आर पे ही करते हैं ना रियल लाइन पे। अगर नो नहीं हो सकता सर Hausdorff, नो इफ दिस वन इज Hausdorff देखो। कंसिडर एनी टू पॉइंट सी नॉट इक्वल टू डी, टू और थ्री ले लिया हमने। हाँ चलो समझने के लिए आप ठीक है, आपके समझने के लिए आप टू और थ्री ले लो, टू और थ्री ठीक है ना, टू थ्री रियल नंबर्स हैं, इस स्पेस की मेंबर है। सो यहाँ सपोज दिस रिप्रेजेंट टू, दिस रिप्रेजेंट थ्री, सो आई कैन ऑलवेज हैव कट लाइक दिस। देखो इस तरह कंस्ट्रक्शन हमेशा कर सकते ना कि यहाँ पे क्लोज करके यहाँ काट दो ऐसे, और इसको कंटेन करना एक ऐसे काट दो, ऐसे ओपन सेट तो हमेशा आई मीन बेसिस मेंबर हमेशा ढूंढ सकते हो ना, ये तो कंस्ट्रक्शन दिख रहा है। या आप ऐसे कर लो, अच्छा ये बताओ कि 2 और 2.5, 2 है कि नहीं इसका मेंबर? है सर। और 3 भी इसके अंदर है, ज्योमेट्री से देखो ना, पहले ज्योमेट्री देखो फिर उसको मैथमेटिकली लिखा करो। यस सर, 3 है इसके अंदर। मिनिमम ये भी ले सकते हैं 3 से, आप कुछ भी ले लो, 4 को ओपन लगा दो उससे क्या फर्क पड़ता है। यस सर, क्लियरली देयर इंटरसेक्शन इज एम्प्टी, क्लियरली देयर इंटरसेक्शन इज, आपको तो एक ही चाहिए ना, एक चाहिए जो इसे कंटेन करे, एक चाहिए इसे कंटेन करे, जिनका इंटरसेक्शन एम्प्टी हो, सो दैट इज क्लियर। हाँ वेरी गुड, दैट इज क्लियर यार, आपने इसमें डरने की जरूरत नहीं है, चीजें बहुत सिंपल है। सो आई कैन ऑलवेज हैव अ कट लाइक दिस हुज इंटरसेक्शन इज एम्प्टी, सो सिंस आई कैन डू इट फॉर एनी सी नॉट इक्वल टू डी, फॉर ऑल सी नॉट इक्वल टू डी, सो वेयर सी एंड डी आर रियल नंबर्स, आई कैन ऑलवेज हैव मेंबर्स ऑफ दिस टाइप। सो आई कैन से दैट लोअर लिमिट टोपोलॉजी ऑन आर, basically lower limit topology is always defined on R, so this is going to be Hausdorff, ठीक है, Hausdorff होगा। और क्या बच गया, उसी तरह अपर लिमिट टोपोलॉजी भी Hausdorff हो जाएगी, स्टैंडर्ड अपर लिमिट टोपोलॉजी। हाँ स्टैंडर्ड टोपोलॉजी बिल्कुल, वो तो क्लियर है स्टैंडर्ड टोपोलॉजी, ये सब तो अपने आप ही हो जाएगी, ये टोपोलॉजी नहीं होगा। वेरी गुड, ये स्टैंडर्ड टोपोलॉजी भी Hausdorff होगी, फाइनर होती है सर, अपने आप से ही हो जाएगी ना। हाँ हाँ, अभी फाइनर क्वेरसर के टर्म में बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो प्रॉपर्टीज मैंने बताई नहीं है।
तो अभी जो आपका सिर्फ बेसिक डेफिनेशन उससे देखिए, वो प्रॉपर्टीज में मैं रिलेट करूंगा अभी कोर्सर फाइनल की प्रॉपर्टी एट अ टाइम जो आप पढ़ रहे ना डिस्ट्रिक्टली उस पर रहा करें, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ आपको हाउस डोर की कंडीशन यूज की, आप सिर्फ उससे देखें, फिर जब को फाइन जो प्रॉपर्टीज पे आऊंगा तो वहां पर देखेंगे। तो यहाँ बताओ चलो कोई भी एक, तो आप ये दिख रहा है नंबर लाइन पे ये वन है ये टू है, यू कैन ऑलवेज हैव दिस मेंबर्स ऑफ दिस टाइप, ऐसे कट हमेशा कर सकते हो, है ना? Yes, sir. दिख रहा है, so you can always 0.5 से 1.5 सर ये ले लें, very, और very good. 0.5 से 1.5 ये ले लिया, और यहाँ पे कुछ ऐसे ले लो 1.5 ये 1.7 से ये 2.7 से, हाँ तो आप ऐसी चीजें हमेशा कर सकते हो, 3 ले लो इधर, so you can always find two open sets whose intersection is empty, ठीक है ना? क्योंकि बेसिस इसका क्या होता है, बेसिस इज कलेक्शन ऑफ ऑल दोज ओपन इंटरवल्स ऑफ दिस टाइप सच दैट AB बिलोंग्स टू R, सो क्लियरली दिस इज गोइंग टू बी हाउसडॉर, ठीक है हाउसडॉर। सेम इज द केस विथ अपर लिमिट टोपोलॉजी। नाउ द लेट अस ट्राई टू हैव दिस कोफाइनाइट टोपोलॉजी ऑन R, दैट वन विल केस विल बी इंटरेस्टिंग। सो ऑन R लेट अस इक्विप ऑन R विथ कोफाइनाइट टोपोलॉजी। पहले आप एक काम करो, को फाइनाइट टोपोलॉजी आर पे देखो पहले, और उसके बाद मुझे ये बताओ कि किसी सेट पे अगर मैं को फाइनाइट टोपोलॉजी इक्विप कर दूं, को फाइनाइट टोपोलॉजी, सो व्हाट कैन वी से अबाउट दिस, व्हाट कैन वी से अबाउट दिस, ये नहीं होगा डिपेंडिंग ऑन फाइनाइटनेस, इफ व्हेन सेट इज फाइनाइट एंड व्हेन सेट इज इनफाइनाइट, इनफाइनाइट होगा सर। तो पहले पहले आप केस पहले ये देखो, पहले इसको करो फिर उसके बाद हम सोचते हैं सर। अगर फाइनाइट केस लेंगे सर तो नहीं होगा सर। एक मिनट सबसे पहले आप इसका आंसर करो स्टेप बाय स्टेप, चलो जो मैं पूछ रहा हूँ वहां चलो। पहले R with co-finite topology बताओ ये क्या हाउसडॉर्फ है, R with co-finite सोचिए और फिर बताए को एग्जाम्पल। co-finite topology आप लोगों का डेफिनेशन याद है, co-finite topology कैसे डिफाइन करते हैं, या तो फाइनाइट होगा या x होगा। दोस टाइप ऑफ एलिमेंट्स आर कॉल्ड ओपन whose complement is finite or whole x, यही तो था definition। देखो सारा जो role है ना वो definition का है, अगर आप इस पे एक ये अगर आपको अच्छे समझ में आ गया तो फिर आप हर एक question का answer दे दोगे, और यही सब आपके competitions में पूछे जाते हैं। So all those under co-finite topology, all those sets, subsets of x are said to be open if its complement is finite or whole x. Whole x in case of our because we have taken x as r, so you can say whole r, your complement is finite or whole r, yes sir। to ab chalo koi bhi aap do pehle distinct element lo, just for the sake of explanation let us take 1 not equal to 2, now tell me open sets containing 1 under co-finite topology, 1 ko contain karne wale kuch open sets batao to jo 1 ko contain kare sir। 0.2 nahi 0.5 se 1.5 le le open set। हाँ बताए 0.5 से 1.5 भाई कितने लोगों का ये कहना है कि ये ओपन सेट होगा अंडर कोफाइनाइट टोपोलॉजी, 1.5 इनफिनिटी टू 1.5 ले लेंगे। इज दिस एन ओपन सेट? नो सर ओपन सेट विद रिस्पेक्ट टू कोफाइनाइट टोपोलॉजी, वेरी गुड। आप देखो जब बोलोगे तभी मैं गलतियां बताऊंगा ना, इसीलिए मैं कहता हूं पार्टिसिपेट करें। अब आपको समझ में आ गया आपने क्या गलत बोला, because look at its if this is open है वतर ना finite है और ना ही पूरा x है, very good, because this is not open and this set is not open, let me write it, this set is not open with respect to co-finite topology on R, why, because its complement is neither finite nor whole x, तो ये तो हम नहीं लेंगे। और बताएं वन को contain करने वाला कुछ open set पहले list करें फिर मैं आपको दिखाता हूँ। R minus singleton one. R minus singleton one. One by के हर singleton one. R minus one. चलो ये होगा, ये contain करेगा? Yes sir. Very good. और ये? Yes. ये भी होगा sir. Phi is itself finite. Phi is considered to be finite. ये भी होगा. Phi होगा. अच्छा. And R minus. ओके आर माइनस टू थ्री ले लो, कोई भी सर, ये सब ओपन सेट है कि नहीं पहले ये बताओ, सर तो इस तरह बहुत सारे होंगे, मैंने जस्ट एक शो करने के लिए आपको ये लिख दिया। व्हाट अबाउट टू, टू को कंटेन करने वाला कोई ओपन सेट बताओ, ये ले लो आर माइनस वन, ये भी सर ठीक ठीक ये भी है, ये भी है,
r minus 1 3 5 है कि नहीं ओपन सेट? यस सर। मैं जस्ट एक लिस्ट करना चाहता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि जो टोपोलॉजी दे रखी है उसके रेस्पेक्ट में ओपन सेट ढूंढते हैं। वो आदत हो जाती है ना हमेशा इस तरह ओपन इंटरवल बोल दे। So that is with respect to this one is with respect to standard topology or discrete. This is not open with respect to co-finite topology. So you can see that whatever open sets are there, all these sets are infinite. All open sets containing one are infinite, and all these sets containing two are infinite. So whenever you, I mean, after deleting some finite points. Basically, all these sets are infinite, and this is the reason why whenever we take intersection of, there is no set containing one as well as two whose intersection is empty, because every open set contains infinite real numbers. Every open set containing one as well as two contains infinite real numbers. So their intersection is always going to be non-empty. So this is the reason that you will say that there exists no open set U1 containing one. And U2 containing two such that their intersection is empty. So we can say that R with co-finite topology is not Hausdorff. Is not Hausdorff. Sir, infinite में नहीं होगा, finite होगा. हाँ, अब यहीं से आएंगे कि infinite में नहीं होगा. In general, infinite में नहीं होगा, but finite के केस में होगा. ठीक है ना? तो एक पहले देखो result आने से पहले ना पहले आप छोटे-छोटे example लेके चीजें सीखने कोशिश किया करो, उसके बाद फिर result generalize करते हैं. ठीक है, अच्छा और भी ले सकते हो, जैसे आपको कह दे कि 0 ≠ 1 ले लिया, 0 भी एक रियल नंबर, ये भी है. आप 0 को 1 को कंटेन करने वाले आप बहुत से ओपन सेट ले सकते हो, 1 को देखो कंटेन करने वाला ये भी तो ले सकते हो इस तरह के. ये बताओ ये सेट मैं ले सकता हूँ क्या, 1 R-? ठीक है छोड़ो इसको, ये तो यहाँ पे एक से मैंने रिजेक्ट तो कर दिया ना, काम कंप्लीट हो गया. Okay, x, now what will happen if we take x to be finite? Sir, final length co-finite topology to discrete topology ho jayega. Very good. Finite pe kya hoga? Co-finite topology aur discrete topology coincide kar jayenge. Aur discrete topology ko abhi humne dekha ki kya hota hai? Hausdorff hota hai na? To usko karke dekhte hain. Chalo, theek hai. Maine ye kaha ki on any finite set, suppose x is a finite set. X is any non-empty finite set. In fact, and let us equip this set with co-finite topology. Co-finite topology. In fact, एक काम करते हैं, पहले कोई example लेके देखते हैं. चलो आप एक two point set ले लो just समझने के लिए. ठीक है ना, x equal to ab. तो finite set है. It has cardinality exactly 2. इसकी cardinality कितनी है? 2. On this set x equal to ab, let us equip this set with co-finite topology. Co-finite topology. तो ये बताओ कि इसके पहले ओपन सेट क्या क्या होंगे, इस सेट में ओपन सेट क्या क्या होगा? देखो फाई और एक्स तो हमेशा होते, पहले तो उसको लिख लो, है ना, हर एक टोपोलॉजी में फाई और एक्स तो होते हैं, डाउट तो नहीं किसी को? नाउ माई क्लेम इज वेदर सिंगलेटन ए इज मेंबर ऑफ दिस सेट co-finite topology. Yes. हाँ, क्योंकि सिंगलेटन ए का इसमें अगर आप कॉम्प्लीमेंट देखोगे तो सिंगलेटन बी आएगा, और सिंगलेटन बी इज फाइनाइट. यस सर. तो ये भी ओपन हो गया. व्हाट अबाउट सिंगलेटन बी, इसका कॉम्प्लीमेंट एक्स में देखो, वो भी फाइनाइट है. ठीक है, तो ये एक्स के पॉसिबल सबसेट यही तो होंगे, या तो फाई होगा या खुद एक. ये इसके अंदर कलेक्शन क्या होता है, इसके सबसेट्स में ही तो जो कंडीशन फुलफिल करने वाले उन्हीं का तो कलेक्शन लेते हैं, तो यही हुआ. और यही आपका डिस्क्रीट टोपोलॉजी भी है. अगर आप डिस्क्रीट लिखो तो पावर सेट होता है डिस्क्रीट टोपोलॉजी. पावर सेट डिस्क्रीट टोपोलॉजी भी आप क्या लिखते हो, फाई एक्स, ये सेट क्या आपका? Yes, sir, पूरे ले लेंगे, सिंगलेटन ए एंड सिंगलेटन बी. सो यू कैन सी दैट इन केस ऑफ फाइनाइट, इफ योर सेट इज फाइनाइट, देन को फाइनाइट टोपोलॉजी सेम एज डिस्क्रीट टोपोलॉजी. कैन आई राइट इट, व्हेन सेट इज फाइनाइट देन को फाइनाइट टोपोलॉजी एंड discrete topology will coincide in case x is finite, then co-finite topology and discrete topology will coincide.
विल बी सेम, ठीक है ना। और अभी हमने देखा कि डिस्क्रीट टोपोलॉजी ऑलवेज क्या होते हैं हाउसडॉर्फ, क्यों? क्योंकि जब भी आप ए नॉट इक्वल टू बी लोगे तो एक ए को कंटेन करने वाला सिंगलेटन हमेशा होगा और बी को कंटेन करने वाला सिंगलेटन बी ऑलवेज होगा, सो हुज इंटरसेक्शन इज एम्प्टी, सो दिस इज ऑलवेज गोइंग टू बी हाउसडॉर्फ। सो व्हेन एवर, रिमेंबर, व्हेन एवर योर सेट इज फाइनाइट, को फाइनाइट टोपोलॉजी विल बी हाउसडॉर्फ। बट इफ योर सेट इज इनफाइनाइट then co-finite topology will not be Hausdorff. Clear ho gaya? Whenever, and another important thing is that in case of finite set, in case of, if your set is finite, then co-finite topology and discrete topology will be same. क्योंकि अब ये जब चीजें आप समझ लोगे ना तो फिर इसके बाद convergence अभी जो कराऊंगा तो वो आपको जैसे 1 by n sequence एक दिया, suppose किया whether it converges to on R, let us take discrete topology, what will, whether it converges to zero on R, on R if you equipped with co-finite topology, then to what point it will converge, on R if you take indiscrete topology, then to what point it will converge, तो same sequence किया, topology change की, और उसके बाद आप answer देखेंगे। So if your question is under what kind of space, I mean set, co-finite topology is Hausdorff, so answer will be if set is finite, then co-finite topology is always going to be Hausdorff. यहाँ तक clear हो गया, कोई doubt तो नहीं है? So let me write it that under what condition? Or under what kind of set? I mean space. Co-finite topology is Hausdorff. Co-finite topology is Hausdorff. अभी इसमें वो जो condition आएगी ना convergence की, that will be very interesting. So if set is finite, if answer is if set is finite itself. If set is finite, then co-finite topology will always be Hausdorff. And second, an infinite set x equal with co-finite topology will never be Hausdorff. Second important point is that, let me write it, an infinite set. क्योंकि होता क्या ना, कभी-कभी बोलने में मैं कहना कुछ और चाह रहा हूँ, कभी-कभी स्टेटमेंट कुछ और निकल जाता है. तो so let us write it clearly. On an infinite set x equal with co-finite topology. और अगर आपको चीजें अभी क्लियर नहीं हो रही ना, छोटे छोटे एग्जांपल लेकर पहले कंस्ट्रक्ट करो, फिर आपको जब एक बार थिंकिंग डेवलप हो जाएगी तो फिर आप एब्स्ट्रैक्ट वे में भी उसे आप सो, एन इनफाइनाइट सेट एक्स इक्विप्ड विद कोफाइनाइट टोपोलॉजी विल नेवर बी हाउसडॉर्फ। And what about K topology? K topology पे जरा खुद से try करेंगे, ठीक है? होगा सर। Class में discuss करेंगे। सर होगा। होगा, वो भी होगा। बिल्कुल same है वैसे ही। हमेशा आप cut बना सकते हो, open से ढूंढ सकते हो उस तरह के। लेकिन पहले figure बना के सोचना तब फिर discuss करना, ठीक है? अब आते हैं convergence पे। अच्छा, 11:40 होने वाले हैं। ठीक है, तो मुझे लग रहा है अब आपको कुछ कुछ चीजें समझ में आने लगी है, क्योंकि आज तो आपके क्लास का इन्वॉल्वमेंट काफी अच्छा रहा, तो मुझे उम्मीद है कि धीमे धीमे आपका डर जो होगा ना, क्योंकि बहुत से लोग तो टोपोलॉजी को इतना पहले से सोच के बैठ लेते हैं कि बहुत टफ है, बिल्कुल नहीं समझ में आएगा, ठीक है? तो उन लोगों के लिए मैं कहता हूँ कि एक बड़ी अच्छी किसी ने कहा है कि अब जे आर मुंक्रेस भी तो कोई इंसान ही था ना जिसने इतनी अच्छी किताब लिखी है, जब वो लिख सकता तो फिर आप क्यों नहीं समझ सकते उसको, ठीक है? हालांकि बुक मुझे लग रहा है 50s के राउंड लिखी गई है, लेकिन पता नहीं, मैंने तो उसको कई बार पढ़ा है, मुझे तो कभी इसमें कोई गलती मिली नहीं, अभी तक तो फिलहाल मैंने नहीं देखा, 3-4 बार मैं पढ़ा चुका हूँ इसको। ये शायद बुक जो है पहली एडिशन इसकी पता नहीं कब आई थी, तो इसमें तो 2006 से लिखा हुआ है, लेकिन मुझे लग रहा है ये 50s के आसपास कहीं लिखी गई है।
और एक बुक को हम लोग बेसिक मान के चलेंगे, क्वेश्चंस कुछ और करा देंगे, लेकिन एक स्टैंडर्ड बुक होना चाहिए। आपको जो एक टेक्स्ट बुक है वो जेआर मुंगरे से, हम लोग उसी को फॉलो करेंगे ताकि थोड़ा कोर्स कवर करने में टाइम, मतलब टाइम से फिनिश हो जाता, वरना होता है क्या तीन चार किताब से एग्जाम्पल्स मैं कुछ और बुक से आपको करा दूंगा अलग से, ठीक है। तो अब कल वाले क्लास में आप लोग का, अच्छा तीन तरह के मैं सिक्वेंस के बारे में बता रहा हूँ। देखो कल की क्लास में क्या डिस्कस करना है, जैसे 1/n है तो आपने देखा होगा 1/n सिक्वेंस जो है ये जीरो को कन्वर्ज करता है इन आर अंडर स्टैंडर्ड टोपोलॉजी, बल्कि आप यूजुअल मैप पढ़ के आए पहले रियल एनालिसिस में, सो वी विल सी दैट। नाउ क्वेश्चन इज वेदर द सेम सिक्वेंस 1/n विल कन्वर्ज टू व्हाट पॉइंट इफ आई इक्विप विद दिस आर विद डिस्क्रीट टोपोलॉजी। डिस्क्रीट टोपोलॉजी में नाउ सेम सिक्वेंस 1/n विल कन्वर्ज टू व्हाट पॉइंट इफ आई इक्विप आर विद इनडिस्क्रीट टोपोलॉजी। Indiscrete topology. तो एक पहले sequence ले जिसके के सारे term distinct हैं। पहले उसको देखेंगे वो किस-किस point को converge करेगा if I equip R with co-finite topology and then similarly K topology and co-countable topology, ठीक है ना। कल की क्लास में आप ये करके आएंगे। एक तो इस तरह का सिक्वेंस ले लो। इस सिक्वेंस की एक इंपॉर्टेंट क्या है कि इसके सारे मेंबर डिस्टिंक्ट हैं, I mean 1, 1/2, 1/3। तो पहला मेंबर x1 होगा वो ये होगा, x2 1/2 है, तो देखो सारे मेंबर डिस्टिंक्ट है। इस तरह yes, इस तरह के अगली बार का क्या काम करना है कि इस सीक्वेंस को रिप्लेस कर दो -1 to the power n से, और फिर सोचो इन सब में एक और ऐड कर लो r विद को काउंटेबल टोपोलॉजी। मैं एक एक करके सारा पॉइंट डिस्कस करूंगा, घबराने की जरूरत नहीं है। फिर दूसरा आएगा इवेंचुअली कांस्टेंट सीक्वेंस क्या होते हैं मैं एक्सप्लेन कर दूं। सीक्वेंस ऑफ द टाइप सपोज हुज फर्स्ट एंट्री से 2, सेकंड एंट्री से 3, फोर्थ एंट्री से 7 एंड ऑल आर 0, x1 x2 x3 x4 एंड देन रेस्ट ऑल एंट्रीज आर से 7 एक्सेप्ट फाइनाइट टर्म्स All entries are same except some finite terms. जैसे देखो ये दो term at most finite term distinct हो, बाकी सारे entries क्या होते same. So those type of entries are called eventually constant sequence. Yes sir. का sequence ले लिया 3, 3, 3 constant sequence जिसमें हर एक values क्या आ रहा है? I mean xn equal to 3 for every n belonging to n. So constant sequences are particular case of eventually constant sequence. Constant sequence. तो इस तीन तरह के सीक्वेंस का आपको कन्वर्जन सोचना है इन आर अंडर स्टैंडर्ड टोपोलॉजी, इन आर अंडर डिस्क्रीट टोपोलॉजी, इन आर अंडर इनडिस्क्रीट टोपोलॉजी, इन आर अंडर कोफाइनाइट टोपोलॉजी, मतलब जितने तरह के टोपोलॉजी अभी हमने पढ़े हैं इसको हमें एनालाइज करना है नेक्स्ट क्लास में। जो मैं ये तो मैंने आपको हिंट दे दिया, आप इसे जरा पढ़ के रखेंगे तो आप क्लास ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी। सो वी विल सी दैट 1/n विल कन्वर्ज टू 0 इन आर विद स्टैंडर्ड टोपोलॉजी, बट सेम 1/n इज गोइंग टू कन्वर्ज टू एवरी रियल नंबर इन केस ऑफ इनडिस्क्रीट टोपोलॉजी। 1/n will not converge to any real number with respect to discrete topology, and this is going to converge to every real number in case of indiscrete topology. So, देखो same sequence है, लेकिन topology change करने से, set change करने से, you will find different result. ठीक है ना? तो अभी तक आपको सिर्फ एक पढ़ाया गया, अब तक वो जो कहते हो कि 1/n 0 को converge करेगा, that is under standard topology. Standard. है ना? अब ये आपको करना है. ठीक है, आप लोग इसे कर लेंगे और ये ग्रुप में ये जो इसका स्नैपशॉट मुझे भेज देंगे अटेंडेंस का, ठीक है। मैं एंड करता हूँ। थैंक यू सर।